अगर आप भी खर्राटे लेते हैं तो अब खर्राटे लेने से पहले इस वीडियो को जरूर देख लें क्योंकि आपका अंजाम भी बुरा हो सकता है। जापान का ये वाकया है। जापान में एक चचा और भतीजा इकट्ठे एक ही रूम में रहते थे। वो इकट्ठे रहते थे तो रात को उसके चचा अक्सर खर्राटे लिया करते थे। उसका भतीजा बार बार उसको मना करता था कि चचा आप खर्राटे लेना बंद कर दें या इसका कोई हल निकाल लें या फिर आप ऐसा करें दूसरे कमरे में शिफ्ट हो जाएं। लेकिन बार बार मना करने के बावजूद भी इसका कोई हल जब नहीं निकला तो चचा के भतीजे ने क्या किया, भतीजा उनको सूप देता है, तोहफतन पेश करता है कि आप ये नोश करें और उसमें डाल देता है। सूप पीने के बाद चचा की हालत गैर हो जाती है। चचा को फौरन अस्पताल मुंतकिल फैमिली करती है और फैमिली जब अस्पताल लेकर जाती है तो डॉक्टर इंकशाफ करते हैं कि इसके सूप में फिर सबका शक भतीजे पर जाता है और भतीजे को पुलिस गिरफ्तार कर लेती है। गिरफ्तार करने के बाद जब उसको पुलिस स्टेशन ले जाया जाता है, उससे पूछगछ की जाती है तो वो बताता है कि हाँ, मैंने इस सूप में था और मैं चाहता था कि चचा मेरे साथ ना रहे, लेकिन बार बार मेरे कहने के बावजूद भी चचा इस बार पर जब बजिद था कि मैंने इधर ही रहना है तो मैंने चचा के सूप में कर उनको पेश कर दिया और उसके बाद चचा की हालत गैर हो गई। उसी दौरान अस्पताल जाया जाता है दोबारा और अस्पताल से पता चलता है कि चचा की हालत मजीद गैर होती चली जा रही है। फिर डॉक्टर्स को बुलाया जाता है, सीनियर डॉक्टर्स आते हैं और उनका मुआयना करते हैं और चचा की जान मौजूदा तौर पर बचा ली जाती है। तो ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आप लोगों को बताया जाए कि अक्सर लोग इस कदर तंग होते हैं आपके खराटों से कि आप उसका हल या तो निकालें या फिर उनके साथ ना रहें, वरना आपका अंजाम भी बुरा होगा।